हेलो फ्रेंड्स, अपने एक बात करेंगे आई ई रेशियो की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है इंस्पिरेशन रेशियो टू द एक्सपिरेशन रेशियो। आपको पता है इंस्पिरेशन इज ए एक्टिव प्रोसेस जो कि इंटरकोस्टल मसल्स और डायफ्राम से होती है, और एक्सपिरेशन एक पैसिव प्रोसेस होती है। इंस्पिरेशन आप देखोगे अगर 10 ब्रेथ्स पर मिनट, इसका मतलब क्या हुआ 60:10, मतलब 60 सेकंड में उसने 10 ब्रेथ्स लिए, यानी कि 6 सेकंड की साइकिल हुई, उसमें 1 सेकंड इंस्पिरेशन और 5 सेकंड एक्सपिरेशन का हुआ। और 15 ब्रेथ्स पर मिनट का क्या हुआ, 60 सेकंड में एक ब्रेथ ली और 60 सेकंड्स मैं 15 ब्रेथ्स ली, तो मतलब 4 सेकंड की एक साइकिल हुई, उसका 1:3 आया, मतलब 1 सेकंड में इंस्पिरेशन, 3 सेकंड में एक्सपिरेशन। इसी तरह 20 सेकंड जो मोस्ट कॉमन अपने सेटिंग रखते हैं 60:20, मतलब 60 सेकंड में 20 ब्रेथ्स ली तो 3 1:2। फिर 30 सेकंड में अपना वैसे देख सकते हैं वो 60/32 सेकंड की साइकिल हुई 1:1। और 40 सेकंड की जो 60/40 1.5, यानी 1 सेकंड में इंस्पिरेशन और 0.5 सेकंड में एक्सप्रेशन। ये लास्ट टू